कराटे लेना आपको डिफेंडर नहीं दे सकता। कैसे? चलो बताता हूँ। फैक्ट नंबर 1, क्या आप जानते हो एक कुत्ता लगभग 10 तरह की आवाज निकाल सकता है? ये लो डेमो देख लो। और बिल्लियाँ 100 से भी ज्यादा अलग अलग आवाज निकाल सकती हैं। वाह दीदी, वाह दीदी। फैक्ट नंबर 2, आपको जानकर हैरानी होगी कि एक चींटी कभी सोती नहीं और उनके पास फेफड़े भी नहीं होते। फैक्ट नंबर 3, अगर कोई व्यक्ति खर्राटे लेकर सोता है तो उसे सपने नहीं आते। और मैं डिफेंडर लेने की बात सपने की कर रहा था। ये क्या हो गया?